हाँ जी दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ सब दोस्त खैरियत से होंगे, ठीक होंगे। जी दोस्तों, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं छोटी सी वीडियो। आप वीडियो में देख सकते हैं ये चिकन बिरयानी है। इसके बाद दोस्तों हम आपको दिखाएंगे चिकन कढ़ाई। तो आज हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह 70 बंदे की टेबल थी जिसका हमने खाना बनाया है। आप बिरयानी की लुक चेक कर सकते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त है। जी दोस्तों, अगर आपको ये हमारी वीडियो पसंद है ये तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें। जी दोस्तों, अल्हम्दुलिल्लाह अगर आपने आना है तो आप आएँ लियाकतपुर मुग़ल आज़म रेस्टोरेंट, चनीगोड रोड। जी दोस्तों, ये देखें अभी ये हमारे फूड पिकर लेके जा रहे हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह के बहुत ही प्यारी लुक है दोस्तों। आप ये चिकन कढ़ाई की लुक चेक कर सकते हैं। आपने बिरयानी की भी की थी, उसके बाद आप चिकन कढ़ाई की लुक चेक करें। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त है दोस्तों। आप आएँ, इंशाल्लाह आपको बहुत मज़ा आएगा। जी दोस्तों, ये चेक करें हमारे पास 70 बंदे की टेबल थी जिसका हमने खाना बनाया था। तो ये आप चेक कर सकते हैं दोस्तों लुक। जी दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़। अपना ख्याल रखिएगा दोस्तों।